Hello friends, so today we start the photosynthesis, but in the photosynthesis a new topic rather, and early practicals. Okay, topic is new and experiments and practicals are earlier. Means in the history we all know ki plants are the essential for our survival because they gives the oxygen. Why they gives the oxygen? Because they done the photosynthesis for our process, and after the photosynthesis they give the oxygen to us and we can breathe and we can survive. Okay, so but in the earlier stage there is no any update or any news related to photosynthesis and related to anything. That's why in the previous years there are so many scientists and the persons who done the series of practicals and bundles of experiments and series of practicals conclude the different things ki plant take the carbon dioxide, plant release the oxygen, plant use the light, plant ke andar they synthesis the carbohydrate, they synthesis the starch they synthesis the glucose and store the starch, and so many conclusions are there. So the first experiment is done by Joseph Priestley in 1770. In the 1777 they found the oxygen molecule for respiration ki oxygen founder hai ye. So Joseph Priestley ne pehle they found the oxygen molecule how, and they done the series of practicals jaise maine bola, and they done the practical on the plants, on the animals. So a famous experiment of the famous experiment is of Joseph Priestley ki they take a glass jar and they take a candle and a mice, okay, and they put the glass jar on the candle and mice, airtightly they close the glass jar. So after some time the jo candle hai wo bujh gayi and mice will die because less amount of oxygen, and rather they with the suffocation mice ko oxygen nahi mila, and for the candle ko jalne ke liye ya blow hone ke liye the candle is also required the oxygen. So because the no oxygen the mice will die and jo candle hai wo bujh gayi. Then unhone kya kiya ki ek plant liya in the sunlight and they done the same practical ki unhone sunlight ke andar ek plant rakha, then mice rakha and candle on ki candle jalai, and then they put then he put the glass jar on them, and surprisingly plant releases the oxygen. That's why the candle jo hai wo jalni continue rahi, the candle is on and the mice is on because mice is alive because of oxygen. Because finally they conclude ki plant releases oxygen, iski wajah se do teen cheeze conclude hui. Ek ki aag ko jalne ke liye for the fire essential element is oxygen, and for the life ऑक्सीजन इज एसेंशियल. लाइफ में जीने के लिए या फिर सर्वाइव करने के लिए ऑक्सीजन इज एसेंशियल, और आग के लिए ऑक्सीजन इज एसेंशियल. सो दिस टू थिंग्स, एंड द थर्ड थिंग इज कंक्लूजन इज कि प्लांट रिलीजेस द ऑक्सीजन. ओके, ये चीज उन्होंने सनलाइट के अंदर की. यही चीज अगर वो सेम थिंग अगर वो करते डार्क के अंदर तो क्या रिजल्ट होता. ये दोनों के अंदर उन्होंने की है कि डार्क में भी की है और सनलाइट में की है, और इस प्रैक्टिकल से दे कंक्लूड द डिफरेंट थिंग्स, डिफरेंट टॉपिक्स, रादर डिफरेंट टॉपिक यू कैन से. नाउ द सेकंड साइंटिस्ट इज जॉन इंजिनहाउस. नाउ जॉन इंजिनहाउस ने क्या किया कि दे ऑल्सो डन द डिफरेंट इंजिनहाउस दे डन द डिफरेंट एक्सपेरिमेंट ऑन द सनलाइट ऑन द आल्गी और ग्रीन प्लांट. ओके, एक्वेटिक प्लांट और आल्गी के अंदर उन्होंने रिसर्च किया. उन्होंने रिसर्च में क्या देखा कि दे टेक ग्रीन प्लांट और एक्वेटिक आल्गीज और एक्वेटिक प्लांट्स, एंड दे फाउंड द डिफरेंट बबल्स ऑफ ऑक्सीजन इन द सनलाइट. मीन्स
पहले एक्सपेरिमेंट में ऐसा था कि प्लांट रिलीजेस ऑक्सीजन, ओके, एंड उन्होंने देखा कि माइस है और जो कैंडल है वो जल रही है. देन अब इंजन हाउस ने क्या देखा कि जॉन इंजन हाउस ने देखा कि इन द एक्वेटिक प्लांट प्लांट रिलीज द ऑक्सीजन दे वो उन्होंने ऑक्सीजन के बबल्स को देखा इन द प्लांट कि ऑक्सीजन बबल्स है, वो सनलाइट के प्रेजेंस में ऑक्सीजन बबल्स निकल रहे हैं. ओके, सो दे फाइनली कंक्लूड कि ऑक्सीजन है वो प्लांट रिलीज करता है. ओके, सो प्लांट से ऑक्सीजन निकलता है या प्लांट रिलीज करता है ऑक्सीजन, ये उन्होंने फाइनली कंक्लूड किया. ओके, सो दो एक्सपेरिमेंट से ये कंप्लीट हुआ कि प्लांट है वो ऑक्सीजन रिलीज करता है. एंड सेकेंड थिंग क्या कंप्लीट हुआ, कंक्लूड हुआ कि इन द प्रेजेंस ऑफ लाइट. सो दो चीज़ें फाइनली हुई रिजल्ट में कि ऑक्सीजन रिलीज करता है प्लांट एंड इन द सनलाइट वो रिलीज करता है, मीन्स सनलाइट के अंदर प्लांट ऑक्सीजन रिलीज करता है. दीज आर द रिजल्ट्स. देन हाँ, 1854 में जूलियस वॉन सैच, नाउ इन्होंने क्या किया है कि दे फाइनली कंक्लूड कि आफ्टर द फोटोसिंथेसिस प्लांट रिलीजेस ऑक्सीजन, देन इन द प्रेजेंस ऑफ लाइट, एंड थर्ड थिंग दे सिंथेसाइज द फूड. एंड विच मटीरियल दे सिंथेसाइज, दे सिंथेसाइज द ऑक्सीजन. ओके, वो ऑक्सीजन सिंथेसिस करते हैं एंड देन सॉरी माय मिस्टेक, दे सिंथेसाइज द ग्लूकोज. सो वो ग्लूकोज को सिंथेसिस करते हैं, ग्लूकोज सिंथेसिस प्रोसेस करते हैं, एंड आफ्टर द सिंथेसिस ऑफ ग्लूकोज दे स्टोर दिस ग्लूकोज इन द फॉर्म ऑफ स्टार्च. सो प्लांट के अंदर स्टार्च मिला, देन प्लांट है वो, मैंने पहले बताया था कि वो ऑटोट्रॉपिक है, मीन्स वो खुद का फूड खुद बनाते हैं एंड विद द हेल्प ऑफ सनलाइट एंड CO2. ओके, वो CO2 लेते हैं, ऑक्सीजन रिलीज करते हैं इन द लाइट एंड दे फॉर्म अ ग्लूकोज मॉलिक्यूल, एंड ये ग्लूकोज मॉलिक्यूल है वो स्टोर करते हैं इन द फॉर्म ऑफ स्टार्च. सो जूलियस वॉन सैच ने बताया कि स्टार्च फॉर्म में ग्लूकोज बनता है, फोटोसिंथेसिस के एंड प्रोडक्ट है ग्लूकोज है वो. देन 1843 एंड 1999 के बीच में एक साइंटिस्ट है जिसका नाम था TW Engelmann. ओके, नाउ TW Engelmann ने क्या किया, TW Engelmann they take algae, rather green algae, they take a green algae called cladophora. Okay, cladophora naam ki green algae only aquatic medium ke andar, and they take a prism. Unhone sunlight ke andar wo green algae rakhi, now prism rakhi. Now you all know ki vibrio ye pure saat rang hai jo different alag-alag color, alag-alag wavelength ki ye color hai. Okay, now उन्होंने सनलाइट को डिवाइड किया इनटू दी सेवन रेनबो, जिसको आप बोल सकते हैं रेनबो या सेवन कलर्स के अंदर. एंड देन उन्होंने क्या देखा कि दे ऑल्सो पुट दी एरोबिक बैक्टीरियाज इनटू दी वाटर. ओके, नाउ क्लेडोफोरा आल्गी है, सो दे कैन फोटोसिंथेस, दे डन द फोटोसिंथेसिस प्रोसेस एंड दे रिलीजेस ऑक्सीजन एज अ बबल फॉर्म और एज दे रिलीज द ऑक्सीजन. नाउ एरोबिक बैक्टीरिया ने क्या किया कि ये जो सनलाइट है वो सेवन पार्ट में डिवाइड हुई, सो उसके अंदर रेड कलर भी होगा, ब्लू कलर भी होगा और डिफरेंट कलर्स होगा. यहाँ पे क्या हुआ कि मैक्सिमम फोटोसिंथेसिस सबसे होता है, बट मैक्सिमम फोटोसिंथेसिस जहाँ पे हुआ वहाँ पे मैक्सिमम अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन रिलीज होगा. ऑब्वियसली जहाँ पे फोटोसिंथेसिस ज़्यादा होगा वहाँ पे ऑक्सीजन भी रिलीज ज़्यादा होगा. सो एरोबिक बैक्टीरिया है, दे एक्यूमुलेट एट दी सनलाइट ऑफ रेड सनलाइट और ब्लू सनलाइट. जहाँ पे ब्लू लाइट थी और जहाँ पे रेड लाइट थी वहाँ पे एरोबिक बैक्टीरियाज हैं वो ज़्यादा एक्यूमुलेट हुए बिकॉज ऑफ ऑक्सीजन रिलीज, क्योंकि वहाँ पे ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है एंड मैक्सिमम अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है रेड लाइट में और ब्लू लाइट में. सो दे कंक्लूड दैट कि फोटोसिंथेसिस डिपेंड ऑन द वेवलेंथ ऑफ सनलाइट. मीन्स यहाँ पे दो कंक्लूजन हुए कि एक फोटोसिंथेसिस कितनी रेट में होगा वो वेवलेंथ पे डिपेंड करेगा कि सनलाइट की वेवलेंथ क्या है, उस पे डिपेंड करता है कि फोटोसिंथेसिस का रेट कितना होगा. एंड सेकंड थिंग दे कंक्लूड के दे रिलीजेस द ऑक्सीजन एंड दैट्स व्हाई एरोबिक बैक्टीरिया एक्यूमुलेट एट दैट लोकेशन और एट दैट प्लेस. ओके, सो दिस इज द सेकंड कंक्लूजन. ओके, नाउ नेक्स्ट वन,
कि द नेक्स्ट साइंटिस्ट इज कि फाइनली ये कंक्लूड हुआ अलग अलग एक्सपेरिमेंट से कि प्लांट अपटेक करता है कार्बन डाइऑक्साइड देन रिलीज करता है ऑक्सीजन देन दे फॉर्म द स्टार्च मॉलिक्यूल वो सॉरी ग्लूकोज मॉलिक्यूल फॉर्म करता है मीन्स कार्बोहाइड्रेट फॉर्म करता है C6H12O6 एंड वाटर रिलीज करता है एंड ऑक्सीजन रिलीज करता है इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट ये भी एक कंक्लूजन हुआ देन एक कंप्लीट इक्वेशन बना उससे कि दे फॉर्म अ स्टार्च और स्टार्च का कॉमन जो नेम था दैट्स व्हाई CO2 दे अपटेक द CO2 दे यूज द वाटर फ्रॉम एटमोस्फेयर और सॉइल की जहां से उन्होंने अब्सॉर्ब किया था इन द लाइफ दे फॉर्म अ कार्बन कार्बोहाइड्रेट ये कॉमन फॉर्मूला है कार्बोहाइड्रेट का CH2O(). सो ये कॉमन साइन है कार्बोहाइड्रेट की सो ये इंडिकेट करता है कि कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज बनाता है C6H12O6 एंड ऑक्सीजन रिलीज करता है लेकिन फाइनल कब हुआ कि देयर इज द नील साइंटिस्ट नील है जिसका नाम है कॉर्नेलियस वॉन नील इन द कॉर्नेलियस वॉन नील ने क्या किया कि ग्रीन एंड पर्पल बैक्टीरिया के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया ग्रीन एंड पर्पल बैक्टीरिया व्हाई ही टुक अ बैक्टीरिया बिकॉज उनको न्यूट्रिशन देना या उनको एलिमेंट देना इजी था नाउ व्हाट ही डन कि उन्होंने बैक्टीरिया के अंदर जो पानी था H2O उनकी वजह जो पानी था वो नॉर्मल पानी की वजह उन्होंने दिया हाइड्रोजन सल्फाइड वाटर H2S वाटर नाउ ये जो ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है वो ऑक्सीजन कहाँ से आया है जो प्लांट रिलीज करता है ऑक्सीजन वो कहाँ से आया है वो CO2 से नहीं आया है ये ऑक्सीजन जो रिलीज हो रहा है ये ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है H2O से मींस ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस H2O जो मॉलिक्यूल है उनके जो हाइड्रोजन्स हैं वो हाइड्रोजन यूज हो रहे हैं जो एब्जॉर्ब हुआ है एटमोसफियर से CO2 भी एब्जॉर्ब करता है CO2 एब्जॉर्ब करता है वाटर लेता है देन दे रिलीज दी ऑक्सीजन एंड दे मेकिंग अ फूड सो क्या हुआ कि जो CO2 एटमोसफियर से ले रहे हैं वो CO2 के रिडक्शन में वो यूज करते हैं हाइड्रोजन सो बाकी बचा ऑक्सीजन है वो एटमोसफियर में रिलीज करते हैं मीन्स इनडायरेक्टली दे स्प्लिट द H2O मीन्स दे वाटर को स्प्लिट करते हैं और जो हाइड्रोजन है उसको यूज करते हैं इन टू दी रिडक्शन ऑफ CO2 एंड जो ऑक्सीजन है उनको वो यूज करते हैं एटमोसफियर में रिलीज करने के लिए मीन्स वो ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं और हाइड्रोजन जो बचता है उनको CO2 को रिडक्शन करते हैं CO2 का रिडक्शन करते हैं मीन्स वो H2O को स्प्लिट करते हैं ये एक्सपेरिमेंट किया कॉर्नेलियस वॉन नील ने क्या कि दे टुक दी H2O वाटर के बदले उन्होंने यूज किया H2S वाटर यूज किया तो हाइड्रोजन तो जाएगा रिडक्शन ऑफ CO2 के अंदर वो CO2 का रिडक्शन करेगा और जो S बचेगा वो रिलीज होगा मीन्स इनडायरेक्टली दे उन्होंने क्या बोला इनडायरेक्टली दे कंक्लूड कि जो रिलीज्ड ऑक्सीजन है वो रिलीज्ड ऑक्सीजन इज रिलीजिंग फ्रॉम H2O नॉट फ्रॉम द CO2 मीन्स वो CO2 से रिलीज हुआ होने वाला ऑक्सीजन नहीं है वो ऑक्सीजन रिलीज होता है फ्रॉम दी H2O मॉलिक्यूल मीन्स पानी का स्प्लिटिंग होता है हाइड्रोजन जाते हैं रिडक्शन में और जो ऑक्सीजन बचता है वो रिलीज होता है एटमोस्फियर ओके नाउ दिस इज द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस सो दे टेक द H2A मीन्स एस के बदले एच लिखा है उन्होंने सल्फेट या सल्फर के बदले H2A CO2 देन वो ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है उसमें 2A देन CH2O मींस ये हुआ कार्बोहाइड्रेट एंड H2O जो नॉर्मल फोटोसिंथेसिस से रिलीज होता है सो फोटोसिंथेसिस का जो कॉमन इक्वेशन है वो कुछ ऐसा है वो मैं लिख देता हूँ अभी कि कॉमन इक्वेशन ऑफ फोटोसिंथेसिस यहाँ पे लिखता हूँ कि 6CO2 प्लस 12H2O ओके इन द प्रेजेंस ऑफ लाइट ओके लाइट के प्रेजेंस में सॉरी थोड़ा ऊपर जा रहा है आपको नहीं दिखा था नीचे लिख देता हूं 6CO2 प्लस 12H2O gives इन द प्रेजेंस ऑफ लाइट C6H12O6 प्लस 6 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर प्लस 6O2 ओके
ये हुआ इक्वेशन फोटोसिंथेसिस का, जिसमें CO2 रिलीज हो रहा है, वाटर रिलीज हो रहा है और कार्बोहाइड्रेट मींस ग्लूकोज बन रहा है. दिस इज द ग्लूकोज C6 कार्बन 12 12 2 24 12 12. ओके, हो गया इक्वेशन बैलेंस. ओके, सो दिस इज द इक्वेशन ऑफ फोटोसिंथेसिस प्रोसेस और फोटोसिंथेसिस. नाउ ये फोटोसिंथेसिस कहाँ पे हो रहा है और उनमें क्लोरोफिल, हाँ ये एक्सपेरिमेंट ड्यूरिंग एक्सप्रेशन ये भी एक पार्ट था कि फोटोसिंथेसिस इज हैपन ओनली इन ग्रीन पार्ट्स ऑफ प्लांट. मींस व्हाई दे आर ग्रीन, बिकॉज क्लोरोफिल ए एंड क्लोरोफिल बी. सो क्लोरोफिल ए एंड क्लोरोफिल बी एब्जॉर्ब द सनलाइट एंड देन दे स्टार्ट द फोटोसिंथेसिस प्रोसेस. ओके, so chlorophyll A and chlorophyll B are important, that's why plant are green. So how the chlorophyll A and chlorophyll B done their function, then what is the location of photosynthesis, wo hum detail baat karenge into the next lecture. Aaj ye agle experiment tak rehne dete hain. Okay, bye.